सो हाय फ्रेंड्स, यहाँ पे देख सकते हैं एक बोल्ट गायब है। सो बोल्ट टाइट करते समय टूट के अंदर रह चुका है। सो इस केस में आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो टोटल हेड है इस केस में आपको खोलना पड़ेगा। पहले हम टैपिट कवर को खोलेंगे। आपको 10 नंबर की चाबी से इसको खोल देना है, फिर इसको ध्यान से ओपन करना है। सो दिस इज द टाइमिंग चेन कवर। वो थोड़ा सा हार्ड है, सो आपको निकल जाएगा। ठीक है, इसको टैपिट कवर खोलते हैं। तो टैपिट कवर को आपको खोलना पड़ेगा। 10 नंबर का जो रिंग पाना होता है उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैं पहले खोल लेता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। सो जब हम इसको नया लगाएंगे सो सारा जो पैकिंग है हम चेंज करेंगे। इन दो जो टैपिड है उसको 9 नंबर की चाबी से लूज़ करना है। और आप अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आए सो आप कमेंट में यूज़ कर सकते हैं। सो मैं कमेंट का ज़रूर सॉल्व दूंगा। बेसिकली मैंने इन इंजन को 2-3 बार खोल चुका हूँ, सो मुझे आइडिया लग चुका है। सो उसको टैपिट कवर को पूरा जस्ट लूज़ करना है, पूरा नहीं ओपन करना, देख सकते हैं। ठीक है, सो ये पे एरो देख सकते हैं, इसको हम इस तरीके से घुमाएंगे। सो ये जो चीज़ है वो बेसिकली थोड़ा सा टाइट जाएगा। सो इस पोजीशन में ला के आपको छोड़ देना है। टाइमिंग चेन का स्पॉकेट होता है उसको हम पहले निकालेंगे। सो अगर मैं आपको अच्छी तरीके से दिखा पाऊँ तो हम इसको हम बहुत ही इसमें जो है हम पहले इसको होल्ड करेंगे। होल्ड करने के बाद इसको होल्ड कर दिया, फिर हम इसको जोर लगा के खोलेंगे। सो एक खुल गया, दूसरा जो है इसे हम खोलेंगे। सो इसको पूरा ओपन नहीं करना है, जस्ट लूज़ करना है। जो ये टाइमिंग चेन का टेंशन होता है, इसका जो लॉक नट होता है उसको ओपन करना पड़ेगा ध्यान से। तो हमने जो है इसका लॉक नट था, मतलब जो डस्ट कवर था, उसको हमने रिमूव कर लिया है। उसके बाद आपको इस तरह का स्क्रू ड्राइवर लेना है और इसके मुंह में फंसाना है। फंसा के हमको क्लॉकवाइज घुमाना है। सो आप महसूस कर सकते हैं, अगर कर पाए तो इसको हमको छोड़ देना है। सो एज यू कैन सी जो चेन है बिल्कुल लूज़ हो चुका है। ठीक है, तो इसके बाद हमको ये इसको खोलना पड़ेगा। सो इसका जो लॉक नट होता है उसको हम लगा देंगे, उसको हम टोटली रिमूव कर लेंगे। ठीक है, रिमूव कर लिए और इसको भी हम रिमूव कर लेंगे अच्छे तरीके से। सो अगर आपने पिछला वीडियो मेरा नहीं देखा है तो उस समय मैंने बताया था, मैंने काम कर रहा था इंजन पे, तो गलती से वो बोल्ट इसके अंदर चला गया, वो क्रैंक केस के अंदर चला गया था। सो कैसे निकाला है उस वीडियो में प्रॉपर बताया हुआ है। तो इसको जो देख सकते हैं जो बोल्ट है, तो इसको हम साइड में रख देंगे। और जो इस तरीके का ये आता है आपका जो पेचकस, सो उसकी मदद से आपको जो टाइमिंग चेन का जो स्पॉकेट है उसको निकाल लेना है। सो इस तरीके से निकल जाएगा। सो आपको क्या करना है, इसको स्पॉकेट को है अच्छे तरीके से निकाल लेना है, इस तरीके से। जैसे मैं निकाल रहा हूँ, गलती से अगर गिर जाए तो मुश्किल हो सकता है। सो इस तरीके से हमने पॉकेट निकाल दिया है। तो जिस हिसाब से आपने इस हिसाब से लगाया था तो इस हिसाब से ही आपको लगाना पड़ेगा। तो इसको ध्यान से कहीं पे रख दीजिए। और इस चेन जो टाइमिंग चेन होता है, सो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे लटका देंगे किसी की मदद से। इसको टीडीसी पोजीशन में ही रखने दीजिए। सो आपको यहाँ पे एक बोल्ट फंसा लेना है। सो देख सकते हैं ये चक्का जो जाम है तो इसको हमको लूज़ करना पड़ेगा। सो इसके लिए आपको थोड़ा सा इस तरफ घुमाना पड़ेगा। देख सकते हैं बिल्कुल लूज़ हो चुका है। सो इसको हमको ऐसे ही रख देना है। सो ये जो बोल्ट है हमको निकाल लेना। एज यू कैन सी
जो है मूव है और जो टैपिट है वो भी बिल्कुल फ्री है, तो मतलब वाल्व जो है मतलब क्लोज्ड है। तो इसको आपको क्या करना है, जो जितने भी अटैचमेंट यहाँ पे दिया हुआ है तो इसको पहले लेके करके खोलना है। सो मैं पहले इसको खोलता हूँ। सो इसमें पीतल का वाशर रहता है, सो उसको ध्यान में रखिएगा। सो हमने जो 2 बोल्ट है का कौन सा बोल्ट कहाँ पे था वो आपको याद रखना है, उसको साइड में रखना है। सो दिस इज़ द एज यू कैन सी ऑयल पम्प मतलब ऑयल पाइप। सो इसके अंदर ही जो ऑयल है वो हेड में चढ़ता है। सो इसको बोल्ट जो है दो दो जगह से अटैच है, एक ये जगह से। सो इसको हमको रिमूव नहीं करना है, जस्ट इसको हमको रिमूव करना है, ठीक है। सो इसको मैं रिमूव कर लेता हूँ। सो इसमें देख सकते हैं 9 नंबर का चाबी लगता है, बहुत ही टाइट हो सकता है। सो इसको ध्यान से ओपन करिएगा। सो हमने इसको रिमूव कर दिया है, और ये जो बोल्ट है और इसका थ्रेड है बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इसके अगर लीक होगा तो यहाँ से आपका ऑयल लीकेज कर जाएगा। सो बॉक्सर गाड़ी में क्या होता है, अगर आपके पास इसका इंजन इतना अच्छा है कि अगर आपके पास 500 ml भी फ्यू मतलब जो और इंजन ऑयल बचा है उसी में भी ये चल जाएगा, कोई आपको इशू नहीं आएगा। बट मैं रिकमेंड करूँगा कि चेंज कर लें। सो एज यू कैन सी इसके देख सकते हैं इसमें एक पीतल का वाशर अटैच किया हुआ है, और इसके नीचे भी एक पीतल का वाशर अटैच किया हुआ है। सो इसको आपको ध्यान में रखना है, एक ऊपर एक नीचे, ठीक है। सो और इसमें देख सकते हो होल दिया हुआ है, अगर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे एक होल है, और एज यू कैन सी यहाँ पे भी होगा, तो इसके ज़रिए ही ऑयल ऊपर चढ़ता है। सो इसको आपको क्लीन चेक करना चाहिए। तो इसको हमको अटैच कर दिया है। यहाँ पे तो इसको हम चारों को एक एक करके क्रॉस टाइट मतलब इसको पहले खोलेंगे, फिर इसको खोलेंगे, फिर इसको, फिर इसको। बोला था इसको हम खोलेंगे। यहाँ पे 2 10 नंबर का बोल्ट दिया हुआ है, उसको बेसिकली हमको खोलना है अच्छे तरीके से। सारा चीज़ को हमको पहले लूज कर लेना है। सो देख सकते हैं इस तरह का बोल्ट होता है। सो एज यू कैन सी, सो देख सकते हैं कि चारों बोल्ट हमने खोल लिया है। सो उसको हम एक एक करके पूरी तरह बाहर निकाल लेंगे, अभी निकालने वाले हैं। सो देख सकते हैं। सो अगर आपका आशा करता हूँ आपको दिखाई दे रहा होगा, और आपको यहाँ पे लग सकता है, बॉक्सर कार में ऐसा प्रॉब्लम होता है। तो यहाँ पे लग सकता है, तो आपको थोड़ा सा हिला के आपको खोलना पड़ेगा। इसको हम सो एज यू कैन सी इसको हमने टोटल निकाल दिया है। सो दिस इज़ द, अब ये बोल्ट यहाँ पे फंस चुका है। सो इसको हमको निकालना पड़ेगा, इसको हम साइड में रखते हैं। सो उस गाइड को जो है हमको मतलब चेंज करना होगा। सो इसके लिए क्या करना है, आपको जो ब्लॉक है ब्लॉक को निकालना पड़ेगा, जो है इसको इस तरीके से प्रेस करना है कि तो ऊपर की तरफ उठ जाए। तो हमने देख सकते हैं जो है अब टाइमिंग के अंदर नीचे गिर चुका है। इस तरीके से आपको थोड़ा थोड़ा करके उठाना है सब। अब यहाँ पे जो है उठाएंगे, तो चलिए इसको निकाल ही देते हैं।
So this is the piston, this is the block, ठीक है। सो हमें इस चीज़ को चेंज करना है, पिस्टन को चेंज नहीं करना है, धो के लगा देना है। पिस्टन में कंडीशन बिल्कुल ओके है, उसको हमको इस तरीके से रख देना है। जो आपका गियर लीवर है उसको पहले खोलना पड़ेगा, सो मैं खोल लेता हूँ। सो हमने इसका गियर लीवर जो है निकाल लिया है। सो दिस इज अ बोल्ट, और इसके साथ एक वाशर आता है, सो उसको हमको ध्यान में रख देना है, वहाँ पे जो ऑयल ड्रेन हो रहा है। सो ऑयल को हम ड्रेन करने देते हैं। इससे बेसिकली 8 mm की से खुलेगा। ये जो है मतलब आपका चेन कवर का बोल्ट है। शुश को जो बोल्ट है बड़ा आता है, और बाकी जो बोल्ट होता है वो छोटा होता है। तो इस तरीके से निकाल लेना है, और जो है नीचे की तरफ एक बोल्ट है, 3 बोल्ट हो गए। और ये जो है इसको, इसमें ऑयल गिर सकता है नीचे से, तो जो ऑयल यहाँ से गिर रहा है, एज यू कैन सी पैकिंग का हालत बहुत ही ख़राब है, 3 टुकड़ों में बट चुका है। सो पहले इसको हम क्लीन कर लेते हैं। सो नेक्स्ट आपको जो 14 नंबर का बोल्ट आता है उसको खोलना पड़ेगा, इसको होल्ड करके। सो मैंने खोल लिया है, इसको हम निकालेंगे। सो हम एक बार फिर से इसका चेक कर लेंगे कि कोई भी इशू आया कि नहीं आया। सो हमने जो बोल्ट है उसको खोल लिया है। अब आपको क्या करना है, इसको प्रेस करना। तो इस तो ये तो आसानी से आएगा नहीं, करंट कूलर जिसको कहते हैं। सो दिस बेसिकली ये जो है आपका स्प्लेंडर और जो 100cc बाइक है तो उसका सेम है, जो इलेक्ट्रिक स्टार्ट नहीं है। कूलर अमेजोन में मैं नीचे लिंक, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वो उसको आप खरीद सकते हैं वहाँ पर। टाइट कर लेना है, फिर इस जो रॉड है उसको धीरे धीरे खोलना है, और पिस्टन को पकड़ लीजिए, क्योंकि अगर टूट जाएगा तो आपका नुकसान हो जाएगा। हिट करेगी। सो से हमने जो ये चीज़ है लूज हो चुका है। सो आपको देख सकते हैं जो आपका मैग्नेट है वो बाहर निकल रहा है, देख सकते हैं जो ब्लॉक है हमारा, ठीक है। सो जो मैग्नेट है वो बाहर निकल चुका है। यहाँ पे 5 mm के एलिंग की बोल्ट होता है। तो अगर मैं पास से आपको दिखाऊं, इसको आपको खींचना पड़ेगा। सो आपका जो होल हमारा स्ट्रिप हो गया था, तो उसको हमको फुल मतलब शेड बनाने के लिए जाना पड़ेगा। तो इसको थोड़ा सा इस तरीके से सी जो ये आप इसमें देख सकते हैं, जो आपको चीज़ दिख रहा है जो आपका मैग्नेट उसको होल्ड करके रखता है। तो इसको आपको ध्यान में रखना है, तो जो इसको छेड़ना नहीं है, इस तरीके से आपको साइड में रख देना है। हम ये जो बोल्ट है इन दोनों को बोल्ट को खोलने वाले हैं। सो पैड आपका निकल जाए, बहुत ही टाइट रहता है। सो स्क्रू को वो खोलना पड़ेगा ध्यान से, नहीं तो गिर जाएगा नीचे। इधर साइड स्क्रू है उसको भी हम खोल लेंगे जोर से। सो अब देख सकते हैं जो है बोल्ट, दूसरा बोल्ट भी निकल चुका है, ख़राब हो चुका है। सो इसको हम रिप्लेस करेंगे, इसको हम खींचेंगे। सो आपका एक जो पैड यहाँ पे, और जो सेकंड पैड है वो इस तरीके से आपको ऊपर से ले लेना है। सो दूसरा पैड भी सही है, पता नहीं क्यों साउंड कर रहा था। सो दिस इज़ द न्यू पैड, टाइमिंग चेन गाइड। सो आप प्राइस देख सकते हैं, इसको पहले से काट ले हूँ। सो दिस इज़ द न्यू वन। सो कोई भी निशान नहीं है, प्रॉपर है एज यू कैन सी। और पिछले वाले में क्या हुआ था, ये जो बहुत ही हार्ड हो चुका था, और आप कंपैरिजन करके देख सकते हैं बहुत ही पतला हो चुका है, और इसमें देख सकते दाग पड़ चुका है। सो शायद इसकी वजह से ही साउंड आ रहा था हुआ।
सो और इसमें देख सकते हैं बहुत ही सॉफ्ट कंपाउंड यूज़ किया है, ठीक है। सो हम इसको न्यू वन को रिप्लेस करेंगे।